Namaskar, good afternoon and very warm welcome to all our viewers. You are watching us through PM eVidya channel, channel number 10 and NCERT official YouTube channel. I'm Renu Bhatt with you all, and in this specific session of Science Standard students, we have our topic Carbon and its Compound Part 3, Part 1 and 2. You have already learned. If you want to watch that particular session again, you have to explore our YouTube channel, that is NCERT official itself. And for more details on this specific topic, we have our expert with us. You are Ms. Charu Maini. You are Principal, DAV Public School, Sector 49, Gurugram. Very warm welcome, ma'am. And dear learners, we have our expert, and if you have any query or questions with you, so do share it with us. You can call us on our telephone number, that is 8800 440 559, and you can drop a mail also at our email address, that is dth.class10@ciet.nic.in. And if you have joined us through our YouTube channel NCERT official, go to the live chat box and drop your comments out there. Our expert will be happy to answer all your queries and questions. Ma'am, without any further delay, let's begin this session. और हम बात कर रहे हैं कार्बन एंड इट्स कंपाउंड पार्ट थर्ड की. पार्ट फर्स्ट एंड सेकंड वी हैव ऑलरेडी लर्न्ड. हम इस सेशन की शुरुआत करेंगे एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन से. पार्ट वन और पार्ट टू का ब्रीफ इंट्रोडक्शन हम आपसे जानना चाहेंगे. चारू मैम. थैंक यू सो मच रेनू मैम फॉर द इंट्रोडक्शन. एंड यस, वेलकम टू द सेशन वंस अगेन माय डियर स्टूडेंट्स. एंड वी ऑलरेडी हैव स्टडीड अबाउट कार्बन इन आवर प्रीवियस टू सेशंस. एज वी नो दैट कार्बन इज अ नॉन मेटल, इट्स एटॉमिक नंबर इज, its atomic symbol is C. This atomic number, that is Z, we represent it by, is equal to number of protons, is equal to 6. And mass number we represent by capital A, which is equal to the number of protons and neutrons present in the nucleus. As you can see in this diagram also, the pink ones are representing the protons and the black ones are representing the neutrons. Okay, so we have total 6 protons and 6 neutrons, and it makes it 12. So that is one isotope of carbon. Aur hum unke bare mein pehle padh chuke hain. Electronic configuration of carbon, that is the arrangement of the electrons, is 2 in the innermost shell, that is K shell, and 4 in the outermost. 2 and 4 is the electronic configuration. It forms covalent bonds, that is, it forms bonds by sharing of electrons. And we know, my dear students, that carbon is very versatile, and the versatility of carbon is due to its property of catenation, that is, it forms compounds with its own with elements of other carbon atoms, and makes long chains, branch chains and rings. And also because of its tetravalency, we studied about this at large in the last episode. And we also studied in the last episode that because of this chain, branch and ring compounds, besides this, carbon also forms compounds which have single bonds, which have double bonds or triple bonds. And under this, we studied a little about that because if there are only single bonds in the carbon compound, we call them as saturated hydrocarbons, because char agar bonds hai, valency hai carbon ki, और चार बॉन्ड्स उसने बनाए हैं सिंगल सिंगल एक एक एटम के साथ. वी कॉल इट एज सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, एंड दीज सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स आर कॉल्ड एज एल्केन्स. वी स्टडीड इन द प्रीवियस सेशन. एंड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स वेयर इट फॉर्म्स एटलीस्ट वन डबल बॉन्ड और एटलीस्ट वन ट्रिपल बॉन्ड. सो इन आर लास्ट एपिसोड वी स्टडीड अबाउट डबल बॉन्डेड कार्बन कंपाउंड लाइक दिस, और अ triple bonded carbon compound like this. Okay, this was a triple bond, fine. So, and other thing that we studied in the last episode was that if the number of carbon is 1, we say the root name, like I said, my name is Charu, okay, and if I change my surname, I would be a different person totally, isn't it, Renu ma'am? Yes, ma'am. Renu, agar main kuch aur surname laga do ya Renu main hi laga do, to aap fir meri family ki koi ho jayegi, hai na? Right. Isi tarah root name, myth, it, prop, but, pen and hex, ye humne pichli baar padha. Agar ek carbon hai to myth bolte hain, do hai to it, teen hai to prop, char hai to but, पांच है तो पेंट, एंड छह कार्बन्स का अगर कंपाउंड है, वी हैव द रूट वर्ड एज हेक्स. बिसाइड्स दिस,
What we studied in the last episode was, if it is an alkane, we put an ane at the back. If it is an alkene, we put ene. Myth ke saath koi alkene nahi banta hai. Kyunki agar double bond banani hai, toh do carbon toh hone zaruri hai na, mere bachcho. So we have to have two carbons. Aur ek double bond banane ke liye, isliye humne bola myth ke saath there is no compound which is an alkene. Similarly, myth yani ki ek carbon ke saath there is no carbon that can be formed as alkyne. Kyunki humne kya bola, that for an alkyne there has to be at least one triple bond, 1, 2, 3, ek triple bond do carbons ke beech mein hona zaruri hai. Isliye myth ke saath koi alkyne nahi banta hai. Okay, and similarly we can have ethene, ethyne, propyne, butyne. एंड अगर पांच कार्बन का कंपाउंड है और सारी बॉन्ड सिंगल हैं, तो हम क्या बोलेंगे? रेनू मैम, साथ में हमें पिछली एन लगाना है, तो क्या आप मुझे बता सकते हो? पेंट एंड एन, इसका नाम बन जाएगा पेंटेन. पेंटेन है ना मैम? और अगर पांच कार्बन है लेकिन अगर एक डबल बॉन्ड है, जैसे यहाँ पर लिखा ब्यूट प्लस ईन, सो ब्यूटीन. सिमिलरली अगर पेंट प्लस ईन होगा तो हम क्या बोलेंगे? पेंटीन. और अगर वाइन, वाई आई एन ई, दैट इज आइन है, तो हम बोलेंगे पेंटाइन. तो डिपेंडिंग अपॉन डब, तो हमारा रूट वर्ड तो सेम रहा, लेकिन हम ईन, एन और आइन लगाकर उनको डिफ्रेंशिएट करते हैं कि इसमें डबल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है या सिंगल बॉन्ड है. तो ये तो हो गया बच्चों व्हाट वी स्टडी इन द लास्ट एपिसोड. ओके, और उसको थोड़ा सा डिटेल हमने इस बार इस एपिसोड में अभी आपके साथ करा कि अगर मेरे पास एक कार्बन कंपाउंड है जिसमें छह कार्बन है, हेक्स, छह इज हेक्स. ओके, तो हेक्स है और इसके साथ अगर सारी बॉन्ड्स सिंगल है तो मैं बोलूंगी हेक्सेन. अगर एक भी बॉन्ड डबल है तो मैं बोलूंगी हेक्सीन. और अगर एक भी बॉन्ड ट्रिपल है तो मैं बोलूंगी हेक्साइन. सो इस तरह से हम डिफ्रेंशिएट करते हैं इन द हाइड्रोकार्बन्स. जब हमने बोला कार्बन लॉन्ग चेन्स बना लेता है, ब्रांच चेन्स बना लेता है और कार्बन रिंग्स भी बना लेता है. तो जब इस तरह से कंपाउंड्स बनते हैं तो कैसे कैसे रूप निकल के आते हैं, वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट देम. सो स्ट्रक्चर्स, सबसे पहले हम करेंगे फोर कार्बन का. ये देखिए, आप पहले स्क्रीन पे देख सकते हैं. अगर मैं चार कार्बन लगाना चाहूँ, कैसे कैसे लगा सकती हूँ? चार कार्बन मैं ऐसे एक लाइन में लगा सकती हूँ, या फिर ये भी चार है, 1, 2, 3 and 4. लेकिन इसमें क्या है, जो पहला वाला है 1, 2, 3, 4, एंड इफ आई, यू कैन सी माई कर्सर मूविंग, इट इज अ स्ट्रेट चेन. ओके, बट इन दिस केस आई हैव 3 in 1 chain, आई कैन नॉट मूव माई कर्सर टू द थर्ड वन. उसके लिए मुझे अपने कर्सर को उठाना पड़ेगा, है ना, अपने एरो को उठाना पड़ेगा. 1, 2, 3 तो एक लाइन में हो गए, और एक उठाने के लिए मैंने, तो इसको मैं बोलूंगी ब्रांच, ये कार्बन की ब्रांच हो गई. और इसके अलावा मेरे पास ऐसे एक रिंग भी बन सकता है कि चारों कार्बन एक दूसरे का हाथ पकड़ के ऐसे रिंग बना लें, जो कि चौथा है. तो अब हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक बात करने जा रहे हैं मेरे बच्चों, दैट नाउ हैव अ लुक एट दिस स्ट्रक्चर इन माई हैंड. ओके, सो जब हमने ड्रॉ किया ऑन पेपर, तब तो हमने 1, 2, 3, 4 ऐसे ड्रॉ सीधी लाइन में कर दी, लेकिन एक्चुअली में ऐसा सीधा नहीं होता है, क्योंकि आपको हमने बताया था ना, whenever there are single bonds, the bond angle is 109 degrees and 28 minutes. तो एक tetrahedral की तरह ये रहता है, तो इसलिए ये सीधा नहीं रहेगा. लेकिन मैं सीधा कैसे बोलूँगी कि मैं अपनी फिंगर, है ना, ये मेरी फिंगर है, और मैं अपनी फिंगर को बिना उठाए, है ना, आई कैन मूव माई फिंगर विदाउट लिफ्टिंग फ्रॉम वन कार्बन टू अनदर. सो इट इज़ अ वन चेन ऑफ कार्बन कंपाउंड. सो आई विल से इट इज़ अ स्ट्रेट चेन. स्ट्रेट का मतलब यहाँ स्ट्रेट लाइन नहीं है, बट वी कॉल इट एज अ स्ट्रेट चेन कंपाउंड बिकॉज देर इज नो ब्रांचिंग इन दिस. एंड दीज वाइट दैट यू कैन सी हियर, बिकॉज यू नो कार्बन हैज अ वैलेंसी ऑफ 4. तो अब इस कार्बन के अगर मैं कॉर्नर वाले कार्बन को देखूँ, सो दिस कार्बन हैज कंप्लीटेड वन ऑफ इट्स वैलेंसी विद दिस. एक फ्रेंड तो बन गया, अब उसको तीन फ्रेंड्स और चाहिए, 3 friends more. So from where will it get these 3 friends?
अगर हम हाइड्रोकार्बन्स की बात कर रहे हैं, सो दीज थ्री फ्रेंड्स विल बी थ्री हाइड्रोजन्स लाइक दिस. नाउ यू कैन सी एंड काउंट, इफ आई लुक एट द कार्बन एट द कॉर्नर. Renu ma'am, is it visible what I'm showing? Yes, ma'am. Carbon at the corner, it has got how many hydrogens? 1, 2, and 3. The white small balls are representing the hydrogens. Okay, so this corner high carbon is carrying 1, 2, and 3 hydrogens, and the fourth bond it is forming with another carbon. ठीक है, चार bonds बनानी थी, 1, 2, 3, and 4. It has made like this. But if I come to this carbon in the center, middle. It is forming one bond with one carbon here, another bond with another carbon here. So, two valences to satisfy ho gayi. Two friends uske ban gaye. Baki kitne bache? Two. Un do mein bhi usko kuch rakhna padega na. Wo do hai. This is one hydrogen and this is another hydrogen. So, jo beech mein aa gaye, inhone two hydrogens diye. Similarly, agar main is carbon pe aati hu, it has also got two carbons. Okay, bonding. So two valency is satisfied by the carbons, and the rest two it is forming with the two hydrogens like this. Okay, and again corner pe three. So agar hum isko screen pe dekhe, to kis tarah se dikh raha hai aapko? These are the 1, 2, 3, and 4 carbons, and the corner carbons are carrying three hydrogens. And the carbons in the middle are carrying two hydrogens. Basically. Each carbon has to have four friends or four bonds. So ये four bonds इस तरह से बन गए. और ऐसे हाँ जी, और इसको क्योंकि ये एक normal state chain है, इसको हम बोल देते हैं normal butane. Butane क्यों बोला? क्योंकि चार carbon है. और ane क्यों बोला? क्योंकि सारी bond single है. तो butane, butane है. लेकिन कैसा butane है? Normal butane बोलते हैं इसको, कि straight chain है. लेकिन इसी butane में अगर मैं ऐसे ब्रांच बना दूं, तो ये आपको इस तरह से दिखेगा, ब्रांच की तरह. लेट अस हैव अ लुक हियर. कैन यू सी दिस मैम? यस मैम. है ना, तो आपको दिख रहा है 1, 2, and 3, ये तो एक स्ट्रेट चेन में आ गए. और ये एक आ गया तीसरा, चौथा. तो हाउ मेनी कार्बन्स, इफ आई आस्क यू हाउ मेनी कार्बन्स आर देयर? 4 कार्बन्स, 3 and 4 कार्बन्स. आर दे इन अ स्ट्रेट चेन? नो. This one is forming a branch. जैसे कि पेड़ का एक ब्रांच बन जाती है, उसी तरह से इसमें एक ब्रांच आ गई है. तो जब तक मैं बिना हाथ उठाए, बिना कर्सर हिलाए, अगर मैं ऐसे अपना फिंगर, अपनी पेंसिल हिला सकती हूँ, तब तक मैं उसको स्ट्रेट चेन बोलूंगी. चाहे ये वी दिख रहा है, लेकिन इसको आई विल कॉल इट एज स्ट्रेट चेन, एंड दिस इज इट्स ब्रांच. एंड नाउ इफ आई आस्क यू अबाउट दिस कार्बन एटम इन द कॉर्नर जिसपे मेरी पेंसिल है, this carbon has formed one bond with one hydrogen, one carbon. So इसके तीन hydrogen और लगाने पड़ेंगे, है ना? तीन, क्योंकि हर carbon को चार बनाने हैं. तो this will form three more bonds with hydrogen. What about this? This will also form three more bonds. And this one, this is also in the corner, so it will also form three. तो ये जो corner वाले तीन carbon हैं, they'll form bonds with three hydrogen each. What about in the middle? Middle वाले carbon में ऑलरेडी 1, 2, 3 बॉन्ड्स तो बना ली है कि नहीं? पर इसके पास अब बचा क्या? खाली एक वैलेंस सिंगल, तो वो बना लेगा वो हाइड्रोजन के साथ. तो ये बीच वाला जो है वो खाली एक हाइड्रोजन ले सकता है, और कॉर्नर वाले सारे चार चार. अब मैं थोड़ा सा आपसे अगर पूछूं, साइड वाले जो नॉर्मल ब्यूटेन हमने बोला उसमें चार कार्बन है, ठीक है, और ये दूसरा जो मैंने ब्रांच वाला बोला इसमें भी चार कार्बन है, ठीक है, और जो स्ट्रेट चेन वाला था उसमें हाइड्रोजन कितने हैं? 3, 3 एट द कॉर्नर मेक्स इट 6, एंड 2, 2 इन द मिडल मेक्स इट 4, 6 + 4 इज 10, इजंट इट? है ना माय डियर स्टूडेंट्स, यू कैन आल्सो काउंट. सो 6 एट द कॉर्नर्स एंड 4 फ्रॉम द मिडल, दिस मेक्स इट 10 हाइड्रोजन्स. तो व्हाट इज द फॉर्मूला? C4H10, एज यू कैन सी इट एट द ऑन द स्क्रीन ऑल्सो. द फॉर्मूला इज C4H10. चार कार्बन है और 10 हाइड्रोजन. सो सिंपल. अब मैं आती हूँ ये ब्रांच वाले, इसको हमने नाम बोला है आइसोब्यूटेन. इन आइसोब्यूटेन अगेन देर आर 4 कार्बन, सो C4. एंड इफ आई काउंट द नंबर ऑफ हाइड्रोजन, द कॉर्नर कार्बन आर कैरिंग 3 हाइड्रोजन ईच, तो 3 3 इज 9, एंड 1 इन द मिडल,
has got 1. 1. Okay. 9 plus 1 makes it again? 10. 10. So, ye bhi 10 hydrogens hai. Ye bhi 10 hydrogens hai. Both are C4H10. So, my dear students, such compounds which have same molecular formula. Molecular formula kya hai? C4H10. Molecular formula iska bhi C4H10 hai, iska bhi C4H10 hai. So, compounds which have same number of carbons and hydrogens, or for that matter, same number of elements, is but different structure. Structure तो different है ना, एक में आपकी straight chain हम बोल रहे हैं, open chain इस तरह से है, दूसरे में हम कह रहे हैं branch chain है. So, these are different. Obviously, they have to be named differently. These are not same. Okay. Such compounds are called as isomers. क्या बोलते हैं मैम? Isomers. Isomers. I will see it in the next slide. What are isomers? So, isomers are compounds having same molecular formula but different structural formula or different structures. These are called isomers. And this property ki bhi aisa existence ki formula to same hai lekin structure agar different hai to usko hum bolte hain isomerism. Okay. Fine. Now let's come back to another thing. Ab agar hum ye baat karte hain ki carbon agar single bond hi to banani hai, to ek to straight chain ho gayi jo humne sabse pehle boli, dusri branch chain ho gayi. Fir humne ye bola tha ki jo carbon compounds hain agar aap dekhen to wo rings bhi bana sakte hain, isn't it? To ye maine dekhiye draw kar diya hai ring, aur aap uske bhi screen pe bhi dekh rahe hain, ek चार कार्बन का एक रिंग बना हुआ है, मतलब गोल. रिंग का मतलब ये नहीं है कि गोला ही हो, बेसिकली एक दूसरे को पकड़ के पूरा कंप्लीट हो गया. अब रेनू मैम, अगर हम देखते हैं ईच कार्बन एटम, ठीक है, सो लेट्स सी. इफ आई स्टार्ट फ्रॉम द कॉर्नर इन द कार्बन इन द कॉर्नर हियर, रिंग का तो कोई अंत नहीं होता है, तो मैंने यहाँ से शुरू किया. इस कार्बन के एक बॉन्ड यहाँ है, एक बॉन्ड यहाँ है, तो कितने बॉन्ड्स की उसके पास बची? मैम, क्योंकि उसके ऑलरेडी दो बॉन्ड्स हैं, तो उसे दो की जरूरत है. दो की जरूरत है ना, वेरी नाइस रेनू मैम. सो कार्बन खाली चार बना सकता है और दो की जरूरत है. अब अगर मैं इस पे आऊँ तो इसके पास भी दो ही और बना सकता है कि नहीं? ये वाला भी दो ही और बना सकता है. एंड व्हाट अबाउट दिस? दिस ऑल्सो कैन फॉर्म ओनली टू. सो देर आर फोर कार्बन, चार कार्बन तो है, लेकिन नंबर ऑफ हाइड्रोजन इज हाउ मेनी? 2, 4, 8. सो कैन वी कॉल इट एज एन आइसोमर? नो, वी कैन नॉट कॉल इट एज एन आइसोमर. व्हाई? बिकॉज एन आइसोमर, माय डियर स्टूडेंट्स, एज आई सेड, हैव टू हैव सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला. और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है? इसमें हमें पता चलता है दैट हाउ मेनी, व्हाट इज द नंबर ऑफ ईच टाइप ऑफ एलिमेंट. So if I take normal butane, C4H10, isobutane, it is C4H10. But if I take this one, the C4 with a cycle, it has got 8 carbons. The formula is C4H8. So this is not an isomer. Okay. So as you can see it on the paper, as I just drew it, and on the screen. My dear students, I hope you have understood this, that carbon can form different kind of isomers with same molecular formula but different structural formula, which are known as isomers. Aur isomer banate time hame bilkul dhyan rakhna hai ki khali number of carbons hi count nahi karne hain, uske sath sath number of hydrogens bhi count karne hain, jaise ki we just saw in case of normal butane, isobutane, and this one is known as cyclic butane or cyclobutane. ब्यूटेन तो है, चार कार्बन है, एन भी है क्योंकि सारे बॉन्ड सिंगल है, लेकिन ये साइक्लिक है, इसका नाम होगा साइक्लोब्यूटेन. फाइन. सो लाओ, देयर इज अ टास्क. ओके. अगर मैं बोलूं पांच कार्बन, ठीक है, C5, पांच कार्बन के साथ आप कितने स्ट्रक्चर्स बना सकते हैं? लेट अस सी. एक तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, और फिर मैंने ये देखिए आपके लिए ड्रॉ भी कर लिया, सो दैट टू सेव अ लिटिल टाइम. सो माय डियर स्टूडेंट्स, पांच कार्बन, इसको हम बोलते हैं स्केलेटन. जैसे हमारी बॉडी है ना, इसके हड्डियों का स्केलेटन, और चारों तरफ वी हैव स्किन.
Similarly, ma'am, can you please shift the paper because we are able to see only third part. I mean, first, second, and third. Fourth one is missing. Okay. That is a surprise. वो मैं थोड़ा बाद में करूंगी, मैं और छुपा देती हूँ. Okay, fine. तो the three carbon, first one is all the five carbons in a state chain. अब तक सबको समझ में आ गया. एंड इसकी जो चार बॉन्ड्स हैं हम हाइड्रोजन से पूरी कर देंगे. मैंने खाली यहाँ लाइनें लगा दी हैं. अब आप बच्चों को समझ में आ चुका है दैट द हाइड्रोजन इज टू बी पुट हियर. इन द सेकंड केस आई एम पुटिंग अ ब्रांच. ब्रांच में मैंने क्या किया, एक कार्बन उठा के यहाँ लगा दिया. दिख रहा है आपको? जी. सो इज इट अ ब्रांच? यस. ठीक है, तो ये हो गया ब्रांच कार्बन. एंड इफ आई कम टू द थर्ड वन, This is also branch. इसमें क्या हुआ, तीन कार्बन की चेन बनाई है. तो यहाँ पर तीन कार्बन की चेन है, यहाँ पर चार कार्बन की चेन है, and in this it is a five carbon chain. So the first of thing, my dear students, that you have to do is जितने कार्बन आपके हाथ में हैं, उनको आपको तरह तरह से लगाना है. ओके, आपने सोचा पहले पांच है, एक पांच कार्बन की चेन बना लो, फिर एक चार कार्बन की चेन बना लो, फिर एक उसके बाद तीन कार्बन की चेन बना लो. अब अगर मैं, लेट अस सी, जो हमारी ये जो दो कार्बन वाली चेन है ना, मैम आप मुझे बताना आपको दिख रहा है कि नहीं जो मैं ड्रॉ कर रही हूँ. ये चार कार्बन की चेन हो गई, मैंने ब्लू पेन से बनाई है. मैम एक्चुअली हम तीन कार्बन तो देख रहे हैं, चौथा कार्बन जो आपने बनाया लिखा है वो हमें नहीं दिख पा रहा है. ओके, सो आई शिफ्ट थोड़ा. हां, यस मैम, नाउ इट्स विजिबल. नाउ So now we have got four carbons. I can put the number as 1, 2, 3, and 4. Char carbon ki chain. You can see that. In the black structure that I had drawn on the paper, usme already aapko dikh raha hai ki carbon second is pe hai. Theek hai? Ab agar main third pe yahan laga du, to kya ye different compound hoga? नहीं, क्योंकि अब मैं काउंटिंग यहाँ से शुरू कर सकती हूँ. 1, 2, 3, 4. सो ये जो ब्लू से मैंने बनाया एंड द ब्लैक वन व्हिच वाज ऑलरेडी डन, दिस दीज आर सेम. ओके, सो इज दैट मीन कि वी हैव टू पुट अ ब्रांच एट थर्ड प्लेस ओनली, इज दैट सो? दिस मींस कि अगर मैं थर्ड बोल रही हूँ तो वो थर्ड नहीं है, एक्चुअली वो 1, 2, 3, और 4 है. ना कान को इधर से पकड़ूं या इधर से पकड़ूं, एक ही बात है ना. ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि बच्चों को ये समझ में आना चाहिए कि हम ये चार कार्बन की चेन पे हमने जो कार्बन लगाया वो एक ही पार, कहीं भी लगाओ, चाहे टू पे लगाओ या थ्री पे लगाओ, इट इज द सेम थिंग. सो हमने पहले पांच कार्बन की चेन बनाई, फिर चार कार्बन की चेन बनाई, फिर उसके बाद तीन कार्बन की चेन बनाई है जिसमें कि दोनों कार्बन एक के साथ एक है. ठीक है, बीच वाले कार्बन पे. यस मैम, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ टू द स्टूडेंट्स कि इफ आई हैव द फोर्थ वन, नाउ यू कैन सी द फोर्थ वन मैम, रेनू मैम. यस मैम. सो हियर आई हैव 1, 2, and 3, इस तरह से मैंने कार्बन लगाए हैं. एंड आई हैव पुट द टू ब्रांचेस एट दिस कार्बन एंड दिस कार्बन. इज इट राइट? नो, दिस इज नॉट राइट बिकॉज आई कैन मूव माई पेंसिल फ्रॉम वन एंड टू अनदर लाइक दिस. सो दिस इज नॉट अ थ्री कार्बन चेन, दिस इज अ फोर कार्बन चेन. तो ये मैं बच्चों आपको ध्यान में रखना कि कॉर्नर बाय कॉर्नर पे अगर आपने ब्रांच बनाई उसका कोई मतलब नहीं है, ब्रांच हमेशा बीच में आएगी. फाइन, सो कमिंग बैक आई जस्ट रिपीट, विथ फाइव कार्बन्स यू कैन हैव अ स्ट्रेट चेन विच इज कॉल्ड एज अ नॉर्मल पेंटेन. जैसे हमने पहले बोला था नॉर्मल ब्यूटेन, सो दिस इज कॉल्ड एज अ नॉर्मल पेंटेन. दिस इज अ ब्रांच वन, this is called as a isopentane. And this one with the three carbon is known as a neopentane. We will learn about naming in the next episode in more details. Abhi quickly humne ye dekh liya ki with five yahan par main aapko ye bhi bata dun ki hame program wind up karne mein 1 to 1.5 minute ka time bacha ma'am. Acha, yes, very ma'am. Nice. तो बस मैं बच्चों को एक क्वेश्चन दूंगी और फिर उसके बाद हमारा प्रोग्राम वाइंड अप हो जाएगा. तो नाउ माय डियर स्टूडेंट्स, इफ आई ड्रॉ दिस स्ट्रक्चर which is a cyclic, okay? अब ये cyclic जो pentane है, इस क्या ये एक isomer होगा? नहीं ना, because हमने अभी देखा था, जब भी cycle होता है, इसमें अगर each carbon will be able to carry only two hydrogens, so two fives are 10, a
अगर पेंटेन देखा उसमें इट वॉज सी फाइव एच ट्वेल्व बट साइक्लिक विल हैव सी फाइव एच टेन सो इट इज नॉट एन आइसोमर. ओके नाउ दिस इज अ टास्क फॉर यू माई डियर स्टूडेंट्स फॉर होम बिकॉज मैम हैज सेड कि इट इज टाइम टू जस्ट वाइंड अप. सो टास्क विल बी राइट ऑल पॉसिबल स्केलेटन्स जैसे स्ट्रेट चेन ब्रांच चेन एंड जो भी आपको अवेलेबल आप सोच सकते हैं तरह तरह से विथ सिक्स कार्बन. How many structures with same number of carbon and hydrogen are possible with six carbons? ये आप मुझे बताएंगे, अपने टीचर को बताइए. And you can also write to us. And will the following ring structure be an isomer of the open chain? जो हमने ये छह कार्बन का हेक्सेन बनाया है, साइक्लोहेक्सेन, क्या ये इसका आइसोमर होगा? I'm sure, Renu ma'am, इतना तो हम जान चुके हैं कि जब भी साइक्लिक होता है वो फिर हमारा आइसोमर नहीं होता है. मैम मुझे लगता है कि हमारे जो लर्नर्स हैं व्यूवर्स हैं वो काफ़ी कुछ जान चुके होंगे आपके सेशन से. आपने बहुत ही अच्छे तरीके से उनको सब कुछ बताया और आपने जो टास्क किया दिया व्यूवर्स यू कैन पोस्ट द वीडियो उस टाइम पर और आप उसका स्क्रीनशॉट लेके वो टास्क कंप्लीट करके हमें मेल कर सकते हैं. हमारा ईमेल एड्रेस है dth.class10@cit.nic.in और हम आशा करते हैं कि आप अपना जो टास्क है वो हमें ज़रूर भेजेंगे. मैम आपने अपना बहुमूल्य समय हमें दिया और इतने अच्छे तरीके से आपने कार्बन एंड इट्स कंपाउंड पार्ट थर्ड पे आपने जानकारी दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू सो मच रेनू मैम. और नेक्स्ट एपिसोड में हम यही नोमेनक्लेचर के बारे में ही और पढ़ेंगे और होमोलोग्स के बारे में. श्योर मैम, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. और डियर व्यूवर्स अभी हम एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं. ब्रेक के बाद हम दोबारा अपने लाइव फोन इन प्रोग्राम के साथ हाजिर होंगे. आपको बस एक काम करना है, आपको पीएम ई विद्या चैनल्स और एनसीईआरटी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर बने रहना है. नमस्कार.